एक तरफ जहां सरकार सरकारी विद्यालयों की बेहतर व्यवस्था के नाम पर सरकारी खजाने से लाखों करोड़ों रुपए पानी की तरह बहा रही है, वहीं उसके विपरीत जिले में सरकारी विद्यालयों में शिक्षा का स्तर दिन प्रतिदिन गिरता नजर आ रहा है। जहां विद्यालयों के संबंधित अधिकांश शिक्षक विद्यालय से दूरी बनाते हुए अपने आप को एक कुशल नेता मानकर नेतागिरी कर रहे, तो कुछ विद्यालय में जाकर विद्यालय में बच्चों के साथ क्लासरूम में बैठकर खर्राटे भरते और मोबाइल फोन पर बिजी नजर आ रहे। इसी क्रम में शिक्षा क्षेत्र मुझेना अंतर्गत एक सरकारी विद्यालय में शिक्षण समय में मोबाइल हाथ में लिए खर्राटे भरते हुए गुरुजी का वीडियो वायरल हो रहा है। इस खबर में बस इतना ही।